चेक करें जी, ये है एन तुम का, ओ सॉरी, एन तब्रुक का रास्ता। ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर टू एन तुम ही है ऑलमोस्ट। आप वाइब्स आपको सेम मिलेंगी। आप बर्ड्स चेक करें, बाहर आवाज़ मुझे आ रही है, पता नहीं इसमें वीडियो में आपको आई या नहीं आई। बड़ा प्यारा व्यू का जो है सीनरी बहुत अच्छी है, व्यू बहुत अच्छा है माशाल्लाह। मैं आपको ट्राई करता हूँ इधर थोड़ा सा करके, आपको मैं दिखाता हूँ।